अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पोल्ट्री फार्मिंग के हवाले से कि कितनी मुर्गियाँ हम घर में रख सकते हैं और कितनी मुर्गियों से हमें स्टार्ट करना चाहिए। तो आज हम सिर्फ पहले 50 मुर्गियों के बारे में बात करेंगे। 50 मुर्गियों से हम महीने में कितने पैसे अर्न कर सकते हैं, इसके लिए हमें कितनी फीड की ज़रूरत है, इसके लिए हमें कितनी जगह की ज़रूरत है, एक मुर्गी हमें कितने की मिलेगी, कहाँ से मिलेगी, फुल डिटेल में इंशाल्लाह आपको बताऊँगा। लेकिन आप सबसे गुज़ारिश है कि यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियो ना आपको मिलती रहे। अच्छा, 50 मुर्गियाँ आप ना एक कमरे के अंदर भी रख सकते हो और 50 मुर्गियों में ना आपका कितना खर्चा आ गया ये आपको मैं बताता चलूँ। एक मुर्गी आपको ना स्टार्टर मुर्गी आपने लेनी है, ठीक है? बड़ी मुर्गी आपने नहीं लेनी क्योंकि मुर्गी की एज जब थोड़ी ज़्यादा हो जाती है ना फिर वो किसी काम की नहीं होती। उसके पर वग़ैरह जो बाल वग़ैरह हैं वो गिरने शुरू हो जाते हैं। फिर उसमें जीबी एक मतलब उसके क्या नाम है जुएँ वग़ैरह भी होती हैं और साथ में एज ज़्यादा हो ना फिर वो अंडे कम देना शुरू कर देती है। आप स्टार्टर मुर्गी लें, स्टार्टर मुर्गी आपको मिल सकती है जी ₹1500 के हिसाब से। 1500 के हिसाब से आप लगा लें 50 मुर्गियाँ। 50 मुर्गियों में से आप 45 मुर्गी और 5 मुर्गे आप कर लें क्योंकि मुर्गे साथ में होना ज़रूरी है। हाँ, अगर आप ब्रीडिंग नहीं कर रहे हैं मतलब हैचिंग वग़ैरह का काम नहीं कर रहे हैं तो फिर आप 50 मुर्गी ले लें। गोल्डन मुर्गी मुर्गे के बगैर भी अंडे देती है। दूसरा मैं इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर ना आपको एक ऐसे-ऐसे आइडिया दूँगा जिससे इंशाल्लाह आपके फ़ीड के पैसे कम लगेंगे और आपको प्रॉफ़िट ज़्यादा होगा। कैसे? क्योंकि आपको पता है ना मुर्गी घास भी खाती है, मुर्गी बाकी जो सब्ज़ी का कचरा होता है वो भी खाती है। तो इंशाल्लाह इसमें ना मैं आपको फ़ीड बनाना भी सिखाऊँगा, सारी चीज़ें आपको मैं सिखाऊँगा और इंशाल्लाह फुल डिटेल में मैं बात करूँगा। लेकिन वीडियो कंप्लीट देखनी है आपने, वीडियो स्किप नहीं करनी। वीडियो स्किप करेंगे फिर आप कमेंट में पूछेंगे तो शायद आपको रिप्लाई ना मिले। क्योंकि जो भाई वीडियो कंप्लीट देखेगा उसको तो कमेंट की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, दोबारा पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों टाइम वेस्ट करने से अच्छा है ना घर से आप स्टार्ट करें, छोटा-मोटा बिज़नेस स्टार्ट करें, अपना स्टार्ट करें। उसमें ये फ़ायदा होगा किसी की जॉब की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। 50 मुर्गियाँ आपको महीने का 25 से 30 हज़ार रुपए दे सकती हैं और इसमें ना आपको प्रॉफ़िट ज़्यादा होगा। दूसरी बात दोस्तों कि इसमें ना फ़ीड आपकी कम यूज़ होगी क्योंकि आपको पता है आपके इर्द-गिर्द सब्ज़ी की दुकान होती है। सब्ज़ी की दुकान का जो कचरा है वो आप उठा के लाएँ, उस कचरे को आप मुर्गियों के आगे डाल दें, वो खा के भी मुर्गी अंडे देती है। दूसरा घर के अंदर जो आपके भूसे टुकड़े हैं, रोटी वग़ैरह है वो आप डाल दें, उसको खा के मुर्गी अंडे देती है और रोटी सबसे बेस्ट है। इसके अलावा दोस्तों सर्दियों की अगर बात की जाए तो सर्दियों के अंदर ना आप मच्छी वालों के पास चले जाएँ, मच्छी वाले जो मच्छी का सर वग़ैरह, कचरा वग़ैरह फेंक देते हैं वो आपने लाना है। उस कचरे को आपने बॉयल करना है, बॉयल करने के बाद उसमें आपने रोटी डालनी है, रोटी डाल के आप 2 से 3 घंटे के लिए रख दें, ठीक है? रोटी बिल्कुल नरम हो जाएगी। जो मच्छी का जो असर है, मच्छी के जो मतलब आप उसकी जो यख़नी वग़ैरह, सूप वग़ैरह जो भी बनाएँगे, वो सारा का सारा ना रोटी के अंदर चला जाएगा। वो आप शाम को दे दें क्योंकि दिन को ना दें, रात को दें क्योंकि रात को आपको पता है सर्दियों में ठंड होती है, तो मुर्गी को वो गर्म रखेगी, वो हीटर का काम करती है और सर्दी में के अंदर भी ना मुर्गियाँ आपकी अंडे देंगी। तो इसके अलावा ना आप अगर फ़ीड की बात करें तो फ़ीड के अंदर आप टोटा चावल भी दे सकते हैं, लेकिन याद रहे टोटा चावल आपने कच्चा नहीं देना। कच्चा देने से मुर्गी अंडे नहीं देती। छोटे बच्चों को आप दे सकते हैं, बड़ी मुर्गियों को आप बॉयल करके दे दें, बेस्ट है। घर का जो भी बचा कुछ हो, घर में जो लाइक आपकी बिरयानी बच गई है, लाइक आपका जो भी मतलब खाने-पीने में जो चीज़ बच जाती है, ठीक है? जितनी चीज़ें में आपके घर में वेस्ट होती है ना, वो मुर्गियों के आगे डाल दें, वो बेस्ट है। इसके अलावा मुर्गियों के लिए ना लाइव फ़ीड जिसको बोलते हैं, वो बनाने का एक बेस्ट तरीका है। बेस्ट तरीका ये है कि खल ले लें, थोड़ी-सी चोकर ले लें, इन दोनों चीज़ों को भिगो के रख दें धूप में, थोड़ी-सी बल्कि छाँव में रख दें। छाँव में जब आप रखोगे वो इसके ऊपर मक्खियाँ बैठेंगी, तो इसमें कीड़े पैदा हो जाएँगे। इसके अलावा मच्छी के सर आप ले आएँ, मच्छी के सर भी उसमें ऐड कर दें। 3 चीज़ें ऐड करेंगे, ऐड करने के बाद ना 1-2 दिन बाद आप देखेंगे वहाँ पे बहुत ज़्यादा कीड़े पैदा हो जाएँगे। तो वो कीड़े मुर्गी खाती है, तो बड़े शौक से खाती है और अंडे भी माशाल्लाह अच्छे-अच्छे देती है। इसके अलावा जी मुर्गियाँ रखने का दूसरा तरीका ये है कि इनको आप बिल्कुल आज़ाद छोड़ दें। कम फ़ीड के ऊपर मुर्गियों को आप आज़ाद छोड़ोगे तो डेली मुर्गी अंडा देगी। लेकिन अगर आप मुर्गियों को ना फ़ार्म के अंदर बंद करके रखोगे तो फिर तो ज़ाहिर-सी बात है इन्होंने कम अंडे देने हैं, कम प्रोडक्शन होगी। मुर्गी के आगे पानी 24 घंटे गर्मी में होना चाहिए। रात को फ़ीड आपने उठा लेनी है। फ़ीड के 2 टाइम आप रख लें सुबह-शाम, बल्कि एक टाइम कर देंगे तो बेस्ट है क्योंकि आपका थोड़ा फ़ीड का खर्चा भी बच जाएगा। सुबह आप मुर्गियों को फ़ीड दें, बाकी सारा दिन आपको इनको इनको आज़ाद आप छोड़ दें। सब्ज़ी का कचरा वग़ैरह ला के इनके आगे फेंक दें, मच्छी का कचरा हो वो फेंक दें,
फिर इसके अलावा बाकी जो वेस्टेज चीज़ें हैं वो आप फेंक दें। इसको खा के ना मुर्गी अंडे देगी। तो 50 मुर्गियों का आप खुद ही हिसाब लगा लें, ठीक है, 1500 के हिसाब से कि कितने बनते हैं। तो दोस्तों ये एक बेस्ट आइडिया है, अगर इस पर आप अमल करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। जिन भाइयों के पास खुली जगह है उनके तो मज़े हैं, लेकिन जिन भाइयों के पास खुली जगह नहीं है, 6 मरले 7 मरले है, तो 50 मुर्गियाँ उनके लिए भी बहुत है। 50 मुर्गियाँ आप रख के उनसे आप अंडे हासिल कर सकते हो। मेरा फेसबुक पेज है MAG असील के नाम से, उस पे मैंने मुर्गियों की बहुत ज़्यादा वीडियो अपलोड की हुई है। मैंने 80 मुर्गियाँ रखी थी और 80 मुर्गियों से अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉफ़िट होता था। मैंने बाद में सेल भी किया, अंडे सेल किए, अंडे सेल करने के बाद मैंने ना मुर्गियाँ भी सेल की। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। दुआ में आपने याद रखना है, मेरे यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।